अस्सलाम दिस इज़ योर होस्ट गुलाम मुस्तफ़ा और मैं आप सब लोगों को अपने चैनल रिंगनेक पैराकिट्स में खुशामदीद कहता हूँ। अच्छा दोस्तों, अभी रात का जो है ना वो 1 बज चुका है। अच्छा, वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप लोग जो ये लोग समझते हैं कि ये काम आसान है, उन लोगों के लिए ये कॉपी बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, ये काम बहुत मुश्किल है। अभी देखें, रात का 1 बज चुका है और मैंने चिक्स को विज़िट किया है, लेकिन चिक्स के जो चिक्स जो थे वो भूखे भी थे और चिक्स को फीड भी प्रॉपर तरीके से नहीं हुई थी। फिर मैंने खुराक को देखा, मैंने फीड को देखा, फीड भी मैंने करवाई हुई थी। पता नहीं, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि और फीड प्रॉपर खाई भी हुई है। अगर आप ये देखेंगे, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। आप ये देखें, फीड अभी मैंने इसमें इस वाले जो इस वाले ये जो पॉड है इसमें मैंने और फीड डाली है। ये बिल्कुल चट कर गए थे यहाँ से। इस फीड ये बिल्कुल फीड ख़त्म थी, मैंने और फीड डाली। अभी मैं आपको चिक्स की कंडीशन दिखाता हूँ दोस्तों। आप ये देखें, आप ये देखें, इसका पोटा बिल्कुल खाली है। ठीक है, ये तो ठीक है। आप इसको ज़रा गौर करेंगे तो इसका पोटा बिल्कुल बिल्कुल खाली है। ठीक है, ये देखें आप, ये इसका पोटा थोड़ा बड़ा भरा हुआ है। ठीक है, ये इसमें खुराक है। और इसको अगर हम देखेंगे, इसमें भी थोड़ी सी खुराक है, लेकिन इसको देखें आप, इसको देखें, इसमें बिल्कुल खुराक नहीं है। तो दो चिक्स ऐसे हैं जिनका जो है वो, अच्छा दोस्तों, दो चिक्स ऐसे हैं जिनको वो है ना वो प्रॉपर उसने फीड करवाई हुई है, और दो चिक्स ऐसे हैं जिसको वो फीड उसने प्रॉपर तरीके से नहीं करवाई हुई। अब वल्लाह आलम क्यों नहीं करवाई, मेरा ख्याल है फीड ख़त्म हो गई थी, इस वजह से वो नहीं करवा पाई। तो मैं अभी रात के 12:30 एक बज चुका है, मैं दोबारा विज़िट करने आया हूँ और मैंने अभी खुराक भी इसको डाल दी है, ताकि जो फीमेल है वो फीड करके रात को बच्चों को मज़ीद खिला दे। और अभी आपको मैं नीचे वाले चिक्स दिखाता हूँ। नीचे वाले चिक्स जो थे वो देखिए, उनके पेरेंट्स जो हैं वो बाहर ही हैं। और ये जो चिक्स हैं ये ऑलमोस्ट देखें, तो दोस्तों ये सिचुएशन है। बच्चों के फीड पॉट में जो है ना, जो उनका फीड पॉट होता है उसमें फ़ीड बिल्कुल भी नहीं है। इधर दो चिक्स हैं जिनको थोड़ी सी फ़ीड हुई हुई है, और वहाँ सिर्फ एक बड़ा चिक है जिसको फ़ीड हुई हुई है। तो मैं क्योंकि मैंने शाम को इनको मैं सब्ज़ी ने दी थी, तो अब ये देख लें, ये इसमें सब्ज़ी, ये गाजर है, उसमें बंद गोभी है, और खीरा है, शिमला मिर्च है, ये सारी चीज़ें मैंने मिक्स की थी। अभी इसको हम डाल देते हैं ताकि ये खा ले। जी तो फ्रेंड्स, अभी हमने दोनों को जो है ना वो फीड डाल दी हुई है। वो ऊपर वाले पेड़ को भी डाल दिए, नीचे वाले पेड़ को भी डाल दिए, ताकि अभी वो खा के अपने बच्चों को फीड करवा दें।
तो दोस्तों रात का 1 बज चुका है और अभी हम बच्चों की कंडीशन मैं उठा था, मैंने कहा चलो बच्चों की जो है ना वो स्टेटस चेक कर लिया जाए। अभी मैंने बच्चों का स्टेटस चेक किया और उनके जो फीड पॉट में फ़ीड बहुत ज़्यादा कम थी, तो मैंने माँ बाप को मज़ीद थोड़ा फ़ीड डाली है ताकि वो खा के मज़ीद बच्चों को फ़ीड करवा लें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आएगी। अगर मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी है तो काइंडली शेयर, लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ। अस्सलाम वालेकुम।